वाला प्यारा गाय आई, मुंह मुंह करके बोली जाए, दूध देती हर रोज वो, खुश रहो ताली बजाओ। भैंस बोली डर डर कर, पानी में नहाना प्यारा, पर मोटी सी वो मस्त रहती, चारा खाकर खुश होती। बकरी बोली मैं कर, उछल कूद करे बार बार, हरी घास खाना पसंद, फूलती है ये सबसे अच्छी बन। कुत्ता भौंका भौं भौं कर, फार्म की रखवाली कर, वफादार चंचल साथी, खुशी से भर दे जिंदगानी। मुर्गी बोली कुड़ कुड़ कू, अंडे देती रोज वो मजे से, चूजे उसके पीछे पीछे, देखो कितने प्यारे लगते। अब बच्चों सबको बुलाओ, जानवरों की आवाज सुनाओ, गीत गाओ ताली बजाओ, फार्म पर खेलो मुस्कुराओ।